दोस्तों रेडी हो जाइए, कल मॉर्निंग में इन्फिनिटी JBL हार्ड रॉक 210 की इनसाइड वीडियो आने वाली है, जो कि सबसे पहले हमारे चैनल पर आने वाली है। सो वीडियो के लिए स्टे ट्यून रहिएगा। कल सुबह मॉर्निंग में वीडियो आ जाएगा। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ओवर यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज हम करने जा रहे हैं F&D F550X 2.1 का साउंड टेस्ट। दोस्तों, इससे पहले मैंने आपको इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो दे दी है। अगर आपने अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखा होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में अनबॉक्सिंग वीडियो का लिंक दे दूंगा, क्योंकि आप लोगों को भी पता है हम साउंड टेस्ट वीडियो में डिटेल पे स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात नहीं करते। सो प्लीज़ आप अनबॉक्सिंग वीडियो को देख लीजिएगा। एंड अभी जो इसका करंट प्राइस चल रहा है वो है 5000 रुपीज़। अगर आपको ये मॉडल परचेस करना होगा तो डेफिनेटली आप पीसी मीडिया से परचेस कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में पीसी मीडिया का नंबर दे दूंगा। सो दोस्तों, वक्त ज़्यादा न गवाते हुए अपने साउंड टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बिगिन। सो फटाफट से अपने फ़ोन को ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। प्लीज़ आप अपने हेडफोन्स का यूज़ करिएगा, तभी आपको साउंड क्वालिटी का पता लग पाएगा। Feel the same, we love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. Oh, we fell apart just in time. You said at least it was worth the try. Has no patience, look at his face and in his eyes. He's been way bound to the die. Always taking chances, all those conversations. Don't know if he'll make it, don't know why he even tries. Say, oh, I am a believer. Oh, don't know how I'll be if I'm not free to take a lead. Oh, I am a believer. Oh, from beneath my feet, but I don't flee 'cause I believe. I'll stay down to the ground. Stay. I put the team on my back. I do it all for the family. Everyone think they can rap. Nobody ever gon' challenge me. Starting my week on a Sunday. They think they can make it in one day. I just been ready to take off. Waiting my turn on the runway. Never be turning around. Never be turning around. Ayy. Never be slowing it down. Never be slowing it down. Ayy. I keep my foot on the gas. I keep my foot on the gas. Ayy. I know I'm never gon' crash. I know I'm never gon' crash. Ayy.
सो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको साउंड क्वालिटी बताएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। अगर दोस्तों आपका कोई डाउट रहता है तो आप मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं उसका आंसर आपको कर दूंगा। अब दोस्तों मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको इसका टोटल पावर आउटपुट बता देता हूं। दोस्तों इस पर हमें 56 वाट्स RMS का टोटल पावर आउटपुट मिल जाता है। अब यार 56 वाट्स RMS के हिसाब से मुझे यार साउंड क्वालिटी उतनी बढ़िया नहीं लगी है दोस्तों। इस बार मैं आपसे क्लियर कहना चाहूँगा, क्योंकि जब हम इसे फुल वॉल्यूम पर इसमें अगर हम सॉन्ग्स प्ले कर रहे थे तो उस समय यार साउंड क्वालिटी जो है इसकी वो पूरी फट रही थी। तो दोस्तों F&D में मतलब मेरा ये फर्स्ट एक्सपीरियंस है कि किसी मॉडल में हमें मतलब यार बिल्कुल सेटिस्फेक्शन वाला साउंड एक्सपीरियंस नहीं मिला है। अब हम इसमें अगर जैसे बेस भी अगर हम फुल पे रख दे रहे थे तो साउंड क्वालिटी बहुत हद तक फट रही थी, मतलब बैलेंस तो साउंड बिल्कुल हमें नहीं मिल पा रहा था। अब जैसा कि दोस्तों आपको पता है इसका अपग्रेड वर्जन भी हमें मार्केट में देखने को मिलता है, जिसका मॉडल नंबर है F&D F550X। उसका भी साउंड टेस्ट वीडियो जल्दी हमारे चैनल पर आने वाला है। तब मैं दोस्तों आपको एग्जैक्ट बता पाऊंगा कि यार वो वाला मॉडल में कितना हमें अपग्रेड मिला है साउंड क्वालिटी के हिसाब से। एंड आपको मैं बता भी दूंगा कि इन दोनों में से आपको कौन सा परचेस करना चाहिए, या आपको F&D का कोई और 2.1 में परचेस करना चाहिए, कोई और मॉडल में परचेस करना चाहिए। तो वो सारी चीज़ें भी मैं आपको अपकमिंग वीडियो में बता दूंगा। सो वीडियो के लिए स्टे ट्यून रहिएगा। एंड दोस्तों इसमें मतलब आपको मैं एक चीज़ और बता दूँ, जैसे अगर आप मिड वॉल्यूम पर अगर सॉन्ग सुनने के शौकीन है तो आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि उस पर हमें साउंड क्वालिटी काफ़ी डिसेंट मिल जाती है। बट अगर आप काफ़ी हाई वॉल्यूम पर सॉन्ग्स सुनने के शौकीन है तो उस समय पे आपको काफ़ी निराशा हाथ आएगी। सो यही था मेरा लाइव एक्सपीरियंस दोस्तों, जो कि मैंने टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर करा है। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा है तो जल्दी से हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की ID का लिंक दे दूंगा। सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।